हेलो एवरीवन, स्वागत है मेरे इस छोटे सी वीडियो में। मेरा नाम है अमित। तो आज नहाने के बाद बाहर ही खड़े थे तो प्लान मिला कि मलेरा जाया जाए। तो देरी ना करते हुए निकल पड़े मलेरा की ओर। गली के रास्तों के नज़ारे देखते हुए और पहाड़ों के नज़ारे देखते पहुंच गए बड़ा मलेरा। तो आज देखा कि आज तो बड़ा मलेरा का बाजार लगा हुआ था। फिर गुहाद गड्ढा के पास निकलते हुए हमने स्टैंड के पास पहुंच गए और हमने वहां पर खरीदा प्रसाद मंदिर के लिए। और मंदिर के लिए ना देरी करते हुए निकल चुके। गलियों रास्तों को देखते हुए, छोटी छोटी गलियों को देखते हुए पहुंच गए मंदिर। मंदिर पर जाने के बाद मंदिर के पास से हमने वहां का नज़ारा देखा। नज़ारा देखने के बाद पंडित जी से प्रसाद चढ़वाया मंदिर में और वहां पर कुछ वीडियो फोटो वगैरह बनाए। उसके बाद फिर मंदिर के पास से हमने कुछ बड़ा मलेरा का अच्छा व्यू